तुम सबने मुझको अपनाया, कवि का ये बाना पहनाया। तुम सबने मुझको अपनाया, कवि का ये बाना पहनाया। मैंने मिट्टी से प्यार किया, इस मिट्टी का ही गुन गाया। सुनसान ठिठुरती रातों में जो ताप तपाती है दुनिया, उस ईंधन के काम आ जाऊं, यूं अपना आप मिटा जाऊं, बस मेरी ये अभिलाषा है। हेलो फ्रेंड्स, परवाज़ की इस श्रृंखला की एक और कड़ी में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम जिस रचनाकार की बात करने जा रहे हैं उनका नाम है शंकर शैलेंद्र, जिन्हें हम शैलेंद्र के नाम से बेहतर जानते हैं। शैलेंद्र के नाम से कोई परिचित न भी हो पर उनके गीतों से परिचित ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। आवारा हूँ, सब कुछ सीखा हमने, न सीखी होशियारी, सच है दुनिया वालों कि हम हैं अनाड़ी। दिल का हाल सुने दिल वाला, चलत मुसाफिर मोहलिया रे, पिंजरे वाली मनिया। आज फिर जीने की तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है, इत्यादि इत्यादि। अगर मैं सिर्फ उनके हिट गानों की ही बात करती जाऊं तो शायद मैं थक जाऊंगी, उनके गाने ख़त्म नहीं होंगे। पर आज हम एक फिल्म लिरिसिस्ट की बात न करके कवि शैलेंद्र की बात करने जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि उनके फिल्मी गीतों में कविता का पुट नहीं है, वो अपने आप में बेहद सुंदर, बेहद खूबसूरत कविताएं हैं। पर आज हम उनकी कुछ ऐसी कविताएं प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो एक कवि ने किसी सिचुएशन, किसी कैरेक्टर, किसी मीटर, इन बंधनों में ना होकर मुक्त होकर लिखी हैं। तो शुरुआत करते हैं मेरी अभिलाषा, एक कवि की अभिलाषा से। सुनसान उनींदी रातों में जो गीत सुनाती है दुनिया, सुनसान उनींदी रातों में जो गीत सुनाती है दुनिया, मैं उसको ही दोहरा जाऊं, कुछ नए स्वरों में गा जाऊं, बस मेरी ये अभिलाषा है। सारे दिन के कोलाहल में, सारे दिन की इस हलचल में, दिल की आवाज़ सुनी किसने, सब रहते हैं छल कौशल में। सारे दिन के कोलाहल में, सारे दिन की इस हलचल में, दिल की आवाज़ सुनी किसने, सब रहते हैं छल कौशल में। सुनसान अंधेरी रातों में जो घाव दिखाती है दुनिया, सुनसान अंधेरी रातों में जो घाव दिखाती है दुनिया, उन घावों को सहला जाऊं, दुखते दिल को बहला जाऊं, बस मेरी ये अभिलाषा है। मैंने सपनों से प्यार किया पर सच को भी स्वीकार किया। मैंने सपनों से प्यार किया पर सच को भी स्वीकार किया। हाँ, जीवन ही एक सपना है, डटकर इसका प्रतिकार किया। सुनसान मचलती रातों में जो स्वप्न सजाती है दुनिया, निज गीतों में छलका जाऊं, फिर मैं चाहे जो कहलाऊं, बस मेरी ये अभिलाषा है। और तुम सबने मुझको अपनाया, कवि का ये बाना पहनाया। मैंने मिट्टी से प्यार किया, इस मिट्टी का ही गुन गाया। सुनसान ठिठुरती रातों में जो ताप तपाती है दुनिया, उस ईंधन के काम आ जाऊं, यूं अपना आप मिटा जाऊं, बस मेरी ये अभिलाषा है। शैलेंद्र के गीतों और कविताओं की एक विशेषता है उनके बेहद सरल, बेहद आसान शब्द, रोज़मर्रा की ज़िंदगी, रोज़ की बोलचाल की भाषा से उठाए हुए शब्द, और उनकी खूबसूरती। और उनकी कविताओं और गीतों का फ्लो इतना स्मूथ, इतना स्पॉन्टेनियस, इतना निर्विघ्न है कि सुनते, गाते, पढ़ते समय आप उसे महसूस कर सकते हैं। इट्स फॉर रियल। तो ऐसा ही एक बहुत सुंदर ख्याल और शायद उससे भी सुंदर इमेजरी अगली कविता में प्रस्तुत है। कविता का शीर्षक है अलस भोर की हल्की नीली रोशनी, सुबह सुबह की हल्की नीली रोशनी। मैं अलस भोर की हल्की नीली रोशनी हूँ, जो छाया नहीं डालती पर छाई नहीं छोड़ती। मैं अलस भोर की हल्की नीली रोशनी हूँ, जो छाया नहीं डालती पर छाई नहीं छोड़ती। मेरे अस्तित्व का प्रमाण केवल ये है कि मेरे मुस्कुराते ही ताम्रचूड़ रात्रि की समाप्ति की घोषणा कर देता है।
ताम्रचूड़ मुर्गा बांग दे देता है। तो मेरे अस्तित्व का प्रमाण केवल ये कि मेरे मुस्कुराते ही ताम्रचूड़ रात्रि की समाप्ति की घोषणा कर देता है। पंछी कलरव कर उठते हैं, गाय बछड़े के लिए रंभाने लगती है, नन्हा शिशु सोई हुई माँ के स्तनों को चुटकारने लगता है। मस्जिद की अजान, गिरजाघर के घंटे और मंदिरों के शंख एक साथ सुनाई देने लगते हैं। उस समय धरती का केवल एक ही रंग होता है, हल्का नीला, क्योंकि मैं अलस भोर की हल्की नीली रोशनी हूं जो छाया नहीं डालती पर छाई नहीं छोड़ती। फिर सूरज आता है और अनेक रंगों में धरती को रंग डालता है। धरती देश, प्रांत, नगर, ग्रामों और बस्तियों में बट जाती है। इंसान काले, गोरे, पीले और भूरे रंगों में बट जाते हैं और ये रंग फिर और रंग लाते हैं। सूर्य मेरा पिता है, लेकिन उसके वापस लौटते ही विवाहिता पत्नी के समान मैं अनजाने देश के अनजाने कोने में घूंघट लटकाए खो जाती हूँ। कोई मुझे नहीं जानता, कोई मुझे नहीं पूछता, पर वास्तव में तो मैं वही हूँ, अलस भोर की हल्की नीली रोशनी जो छाया नहीं डालती पर छाई नहीं छोड़ती। और ख्याल और इमेजरी का एक और बेहद सुंदर कॉम्बिनेशन, बेहद सुंदर मिश्रण इस कविता में। कविता का शीर्षक है मेरी सुबह किसी ने छीन ली है। मेरी सुबह किसी ने छीन ली है, वो हसीन सुबह, नित नवीन सुबह, सुनहरी अलकों वाली, उनींदी पलकों वाली। धीरे से अंधकार के पर्दे छटाकर वो आती थी और हल्के से मेरी आंखें चूम कर मुझे जगाती थी। वो हसीन सुबह, नित नवीन सुबह, सुनहरी अलकों वाली, उनींदी पलकों वाली। धीरे से अंधकार के पर्दे छटाकर वो आती थी और हल्के से मेरी आंखें चूम कर मुझे जगाती थी। खिड़की में खड़ा मैं देखता, मेरे सपने फूल बन गए हैं, मेरे गीत पंछी बन गए हैं। फूल मुस्कुराते हैं, गीत चहचहाते हैं। उन दिनों जिंदगी रोज के अखबार की तरह खुल जाती थी। मैं पढ़ता था और सोचता था, महसूस करता था और लिखता था, और तब चुपके से वो चली जाती थी। शर्मीली सुबह, लजीली सुबह, चांद और चांदनी की प्यारी, दिन के उजाले से वो घबराती थी। मेरी सुबह किसी ने छीन ली है। अब रात है, दिन है, शाम भी है, नींद है, काम है, विश्राम भी है। अब रात है, दिन है, शाम भी है, नींद है, काम है, विश्राम भी है, लेकिन मेरी सुबह छिन गई है। इसलिए दिन जाने कब शुरू हो जाता है, रातें जाने कब खत्म हो जाती हैं। एक सांझ अवश्य है जो रोते हुए आती है, सिसकते हुए जाती है। जिंदगी हरे नोटों की रखेल तड़फड़ाती है। मेरी सुबह किसी ने छीन ली। और इस कविता में हिंदुस्तान का एक किसान पाकिस्तान के किसान से बातचीत कर रहा है। शीर्षक है सुन भैया रहीमू। सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के, भुलवा पुकारे हिंदुस्तान से। सुन भैया रहमू पाकिस्तान के, भुलवा पुकारे हिंदुस्तान से। भुलवा जो था तेरे पड़ोस में, संग संग थे जब से आए होश में। सोना रूपा धरती की गोद में, खेले हम दो बेटे किसान के। सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के, दोनों के आंगन एक थे भैया, कजरी और सावन एक थे भैया। दोनों के आंगन एक थे भैया, कजरी और सावन एक थे भैया। ओढ़न पहरावन एक थे भैया, जोधा हम दोनों एक मैदान के। सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। परदेसी कैसी चाल चल गया, झूठे सपनों से हमको छल गया। डर के वो घर से तो निकल गया,
दो आंगन कर गया मकान के, सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। मुश्किल से भर पाए हैं दिल के घाव, मुश्किल से भर पाए हैं दिल के घाव, कल ही बुझा लाशों का अलाव। अब भी मझधार में है अपनी नाव, फिर क्यों आसार हैं तूफान के, सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। तेरे मन भाया जो नया मेहमान, तेरे मन भाया जो नया मेहमान, आया जो देने शक्ति का वरदान। आँखों से काम ले भैया, पहचान ले चेहरे मोहरे शैतान के, सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। इसने ही जग को दिए हथियार, फांसी के फंदे बांटे हैं उधार। इसने ही जग को दिए हथियार, फांसी के फंदे बांटे हैं उधार। इसका तो काम लाशों का व्यापार, बचना ये सौदे हैं नुकसान के, सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। मैं संभलूं भैया तू भी घर संभाल, गोला बारूद ये लकड़ी की ढाल। छत पर मत रखो ये परदेसी माल, कहते हैं नर नारी जहान के, सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। हर कोई गुस्सा थूको मुस्कुराओ, हर कोई गुस्सा थूको मुस्कुराओ। जो भी उलझन है मिलजुल के सुलझाओ। सपनों का स्वर्ग धरती पर बसाओ, बरसाओ मोती गेहूं धान के, सुन भैया रहीमू पाकिस्तान के। तुझे भुलवा पुकारे हिंदुस्तान से। शैलेंद्र के गीत मजदूरों और कामगारों के एंथम बने। हर जोर जुल्म की टक्कर में हड़ताल हमारा नारा है। ये नारा शायद आज भी मजदूरों और कामगारों का पसंदीदा नारा है। इन गीतों में शैलेंद्र ने एक ऐसी सोल, ऐसे प्राण फूके हैं जो इसे टाइमलेस बनाते हैं, जो आज भी ये गीत अगर सुनते हैं हम तो एक जोश का, एक एनर्जी का एहसास होता है। ऐसा ही एक गीत सुनते हैं, तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत पर यकीन कर। तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत पर यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। सुबह और शाम के रंगे हुए गगन को चूम कर, तू सुन ज़मीं गा रही है कब से झूम झूम कर। सुबह और शाम के रंगे हुए गगन को चूम कर, तू सुन ज़मीन गा रही है कब से झूम झूम कर। तू आ मेरा सिंगार कर, तू आ मुझे हसीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। ये गम के और 4 दिन, सितम के और 4 दिन, ये दिन भी जाएंगे गुजर, गुजर गए 1000 दिन। कभी तो होगी इस चमन में भी बहार की नज़र, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। हमारे कारवां का मंजिलों को इंतज़ार है, हमारे कारवां का मंजिलों को इंतज़ार है। ये आंधियों ये बिजलियों की पीठ पर सवार है। जिधर पड़ेंगे ये कदम बनेगी एक नई डगर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। 1000 भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, 1000 भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, मगर तुझे न छल सकी चली गई वो हार कर। नई सुबह के संग सदा तुझे मिली नई उम्र, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत पर यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। और इसी रंग की एक और कविता, कविता का शीर्षक है दिवाली के बाद। राह देखते श्री लक्ष्मी के शुभागमन की, राह देखते श्री लक्ष्मी के शुभागमन की, बरबस आंख मुंदी निर्धन की। तेल हो गया खत्म बुझ गए दीपक सारे, लेकिन जलती रही दिवाली मुक्त गगन की। चूहे आए कूदे फांदे और खा गए 7 देवताओं को अर्पित खील बताशा।
चूहे आए कूदे फांदे और खा गए 7 देवताओं को अर्पित खील बताशा। मिट्टी के लक्ष्मी गणेश गिर चूर हो गए। दीवारें चुपचाप देखती रहीं तमाशा। चलती रही रात भर उछल कूद चूहों की, किंतु न टूटी नींद थके निर्धन की। सपने में देखा उसने आई है लक्ष्मी। सपने में देखा उसने आई है लक्ष्मी। पाँव में बेड़ियां हाथ हथकड़ियां पहने। फूट फूट रोई वो और लगी यूं कहने, पगले मैं बंदनी बनी हूं धन वालों की। पाँव बंधे हैं कैसे आऊं पास तुम्हारे, नाग बने छाती पर बैठे हैं हत्यारे। राम तुम्हारी हूं मैं लेकिन हरी गई हूं। राम तुम्हारी हूं मैं लेकिन हरी गई हूं। सोने की लंका में लाकर धरी गई हूं। बोलो तुम मुझको कब बंधन मुक्त करोगे। बोलो तुम मुझको कब बंधन मुक्त करोगे। दुख संकट से मुक्त विश्व संयुक्त करोगे। धन वालों की दिवाली की रात ढल गई। अब गरीब का दिन है, दिन का उजियाला है। लोगों ने की सभा फैसला कर डाला है। धन वालों की दिवाली की रात ढल गई। अब गरीब का दिन है, दिन का उजियाला है। लोगों ने की सभा फैसला कर डाला है। एक साथ हम सब रावण पर वार करेंगे। अपनी दुनिया का हम खुद उद्धार करेंगे। एक साथ हम सब रावण पर वार करेंगे। अपनी दुनिया का हम खुद उद्धार करेंगे। अन्नपूर्णा लक्ष्मी को आज़ाद करेंगे। स्वर्ग इसी धरती पर हम आबाद करेंगे। और अब मजदूर यूनियन के गीतकार की एक और कविता जो यूं तो मजदूरों को संबोधित करके लिखी गई है, पर हम सब के लिए उतनी ही ज़रूरी, उतनी ही प्रासंगिक है। कविता का शीर्षक है अंदर भी आग जला। झूठे सपनों के छल से निकल चलती सड़कों पर आ। झूठे सपनों के छल से निकल चलती सड़कों पर आ। अपनों से ना रहे यूं दूर दूर आ। कदम से कदम मिला। हम सब की मुश्किलें एक सी हैं ये भूख रोग बेकारी। हम सब की मुश्किलें एक सी हैं ये भूख रोग बेकारी। कुछ सोच कि सब कुछ होते हुए हम क्यों बन चले भिखारी। क्यों बांझ हो चली ये धरती अंबर क्यों सूख चला। हम सब की मुश्किलें एक सी हैं ये भूख रोग बेकारी। कुछ सोच के सब कुछ होते हुए हम क्यों बन चले भिखारी। क्यों बांझ हो चली ये धरती अंबर क्यों सूख चला। इस जग में पलते हैं अकाल है मौत की ठेकेदारी। इस जग में पलते हैं अकाल है मौत की ठेकेदारी। सड़कों पर पैदा हुए और सड़कों पर मरे नर नारी। लूटी जिसने बच्चों की हंसी उस भूत का भूत भगा। लूटी जिसने बच्चों की हंसी उस भूत का भूत भगा। ये सच है रास्ता मुश्किल है मंजिल भी पास नहीं। ये सच है रास्ता मुश्किल है मंजिल भी पास नहीं। पर हम किस्मत के मालिक हैं किस्मत के दास नहीं। पर हम किस्मत के मालिक हैं किस्मत के दास नहीं। मजदूर हैं हम मजबूर नहीं मर जाएं जो घोट गला। मजदूर हैं हम मजबूर नहीं जो मर जाएं घोट गला। तू और मैं हम जैसे अनगिन इस बार अगर मिल जाएं। तू और मैं हम जैसे अनगिन इस बार अगर मिल जाएं। तोपों के मुंह फिर जाएं जुल्म के सिंहासन हिल जाएं। ओ जीते जी जलने वाले अंदर भी आग जला। और अब आज की आखिरी कविता, जिसमें कवि अपने से सवाल कर रहा है कि कवि तुम किनके, कविता किसकी। और उसका जवाब कुछ यूं दे रहा है। जिनके सीने में सुइयों सा गड़ता है दर्द विवशता का। जिनके सीने में सुइयों सा गड़ता है दर्द विवशता का।
जिनके घर में घुस बैठा है अंधा राक्षस परवशता का, जो दुनिया भर का बोझ उठाए रंजो गम से लड़ते हैं, जो अपनी राहें आप बना पर्वत की चोटी चढ़ते हैं, कवि उनका है, कविता उनकी। जिनकी दो खाली जेबें जब दुकान हाट पर जाती हैं, जिनकी दो खाली जेबें जब दुकान हाट पर जाती हैं, तो मोल माल का देख दूर से आहें भर रह जाती हैं। पर जिनके कड़ियल सीने में है राजों के राजों सा दिल, इस आसमान के नीचे ही जुड़ जाती है जिनकी महफिल, कवि उनका है, कविता उनकी। जिनके सपनों की प्रीत परी बिक जाती है बाजारों में, जिनके सपनों की प्रीत परी बिक जाती है बाजारों में, जिनके अरमानों की कलियां सो जाती हैं अंगारों में, फिर भी जो दिल के घाव छुपा हंसते हैं जिंदा रहते हैं, फिर भी जो दिल के घाव छुपा हंसते हैं जिंदा रहते हैं, तूफान से कांधे कदम मिला जो संग समय के बहते हैं, कवि उनका है, कविता उनकी। तो ये थी हमारी आज की कड़ी कविराज शैलेंद्र को समर्पित। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। टिल वी मीट अगेन इन पर्सन, स्टे पॉजिटिव, स्टे काम, स्टे सेफ। बाय बाय।